हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टडी विद टारगेट। आज की वीडियो में बात करेंगे आपके इग्नू रिक्रूटमेंट के बारे में। जैसा कि लगभग बहुत से कैंडिडेट के कमेंट आ रहे थे कि सर हमको एक बार इग्नू का जो आपने आरटीआई लगाई थी उसका क्या रिप्लाई दिया उन्होंने, वो भी हमको बताया। और वैसे मैं बता चुका हूँ, फिर भी लगभग कह रहे कि आपने एनटी में भी एक आरटीआई लगाई थी, उसका भी आप हमको रिप्लाई बताएं। देखो, रिप्लाई मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि उन्होंने कोई इतना कोई खास रेस्पॉन्स नहीं दिया, यानी कि नई के बराबर कोई भी इन्होंने जानकारी अपन को नहीं दी है। इस कारण मैं आपको बताना नहीं चाहता था। अगर आप चाहते हैं कि आप बता दो तो मैं आपको बता देता हूँ कि उन्होंने क्या रिप्लाई दिया। देखो, तो अगर चलते हम, जो मैंने रिप्लाई, देखो सबसे पहले मैंने ये पीडीएफ आपको बताई थी इग्नू की, जो इग्नू ने मुझे रिप्लाई दिया था वो तो देख सकते हैं। इसको थोड़ा जूम करते हैं। देखो, इसका इन्होंने रिप्लाई दिया था मुझे 22/8/2023 को, ये उन्होंने मुझे रिप्लाई दिया था। और उन्होंने जो इम्प्रूवमेंट जो डिटेल थी वो लगभग उन्होंने कोई नई नहीं बताई थी, यानी कि उन्होंने ये बताया था कि आपके जो स्किल टेस्ट है वो किसी एक लैंग्वेज में आपके होगा। कोई भी एक आप लैंग्वेज में आपका स्किल टेस्ट यानी कि टाइपिंग दे सकते हैं। और जॉब लोकेशन आपके एनीवेयर इंडिया ने क्या ऑल इंडिया में आपके कहीं भी आपका जॉब लोकेशन आपके हो सकता है। बाकी सारी डिटेल उन्होंने टाइपिंग के संबंधित कोई भी डिटेल नहीं बताई। उन्होंने कहा था कि आपके सारी डिटेल आप एनटी से पता कर सकते हैं, ये कहा था। तो फिर मैंने आपको एनटी की आरटी लगाई थी, वो आप देखो 25/8 यानी कि 22 को इसका रिप्लाई आया था, 22/8 को इसका रिप्लाई आया था। और 25/8 को मैंने इसकी फिर आपके आरटीआई लगाई थी और डेट ऑफ एक्शन ऑन 26, एक मिनट, हाँ नहीं, लगभग उसके लगभग उसी दिन, लगभग 2 या 3 दिन बाद मैंने लगाई थी। और लगभग उन्होंने 26/8/2023 को उन्होंने वापस रिप्लाई दे दिया था। और फिर उन्होंने कहा था कि इन्होंने कहा कि अंदर द ये एनटी की आरटी है, एनटी ने मैंने आरटी लगाई थी इग्नू के टाइपिंग डिटेल के बारे में। तो आरटी एक्ट सीपीओ इज रिक्वायर्ड ऑफ फर्निश ऑफ इंफॉर्मेशन अवेलेबल ऑन रिकॉर्ड एंड दिस नॉट रिक्वायर्ड टू फर्निश क्लियरिफिकेशन बेस्ड ऑन इंटरपेरेस। एक मिनट, जूम करते हैं इसको थोड़ा। जूम नहीं हो रहा है। देखो, पर इन्होंने साफ यही कहा था कि हमारे पास कोई भी जानकारी नहीं। अगर आप ये कोई जानकारी आप चाहते हैं तो आप इग्नू से बात आप इग्नू पे आप ईमेल कर सकते हैं। तो मैंने इग्नू को भी ईमेल किया था, पर अभी तक उनका भी कोई रेस्पॉन्स नहीं आया। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की जानने की, पर उन्होंने कोई बताने के लिए इनकार कर दिया, यानी कि वो बताना नहीं चाहते। और मैंने कल कॉल भी किया था, कॉल के माध्यम से उन्होंने कहा है कि आपको जो कोई भी डिटेल है वो आपको कल, यानी कि आपका जब टाइपिंग स्किल होगा तो उसमें आपको टाइपिंग से पहले आपको सारी डिटेल आपको देखने को मिलेगी कि क्या इसमें आपके बैक स्पेस अलाउ होगा या नहीं होगा। वो सारी डिटेल, यानी कि हाईलाइट होगा बढ़िया नहीं होगा, वो सारी डिटेल आपको वहीं पे देखने को मिलेगी। देखो, मैंने मेरी तरफ से पूरी कोशिश करने की कोशिश की। आपको खुद को भी पता है, मैंने इग्नू में भी आरटी लगाई और आपके जेएनयू क्या बोलते हैं एनटी में भी आरटी लगाई, पर उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। तो देखो, मैंने पूरी कोशिश की। अगर आपको लगता है कि मैंने कोशिश की है तो मेरा सपोर्ट करना। अगर आपको नहीं लगता तो आप बिल्कुल वीडियो को डिसलाइक करके भी जा सकते हैं। आगे भी आप मैं आपका पूरा सपोर्ट करने की कोशिश करूंगा। तो नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।